डाबर हनी टच एक हनी बेस्ड कफ सिरप है, एक ट्रस्टेड हर्बल सॉल्यूशन है जो कफ यानी कि खांसी और थ्रोट इरिटेशन में यूज होता है। ये तुलसी, मुलेठी और बनफसा जैसे नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना है जो गले को आराम कराते हैं और कफ यानी कि खांसी को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। ये सुटेबल है ड्राई और वेट कफ के लिए, नॉन ड्रॉजी फॉर्मूला है यानी कि इसको लेने के बाद नींद नहीं आती है, और ये अल्कोहल फ्री है और नॉन एडिक्टिव है। और इसके डोज के बारे में बात करें तो इसकी जो रिकमेंडेड डोज है आप 2 टीस्पून यानी कि 10 ml दिन में 3 से 4 बारी ले सकते हैं।